तो दोस्तों जैसा मैं अभी ट्रैक्टर का बम्पर में काम कर रहा हूँ, एक भाई ने जो कमेंट किया था 2.5 से 3 फीट का बम्पर होना चाहिए। तो देखिए हमारा बम्पर बन के कंप्लीट हो गया है, बस खाली उसमें कलर का काम रह गया है। पुट्टी मुट्टी सब हो गई है, स्टिकर वगैरह हम लोगों ने लगा दिया है, खाली उसका कलर का काम रह गया है। ऊपर एक प्लेट कसना है हमको, मैं बता देता हूँ आप लोगों को। देख सकते हो ये बम्पर पुट्टी उट्टी का काम तो हो गया कंप्लीट, बस खाली इसके ऊपर एक प्लेट लगनी है, ऊपर एक स्टिकर लगेगा। ठीक है, स्टिकरों का कुछ थोड़ा बहुत काम भी हो गया है, महादेव महादेव लिखवा दिया हम लोगों ने। अभी मैं करने वाला हूँ इसका इजगार्ड का काम, ताकि यहाँ से एक पत्ती कसने का इसमें यहाँ पे कांच लगेगा। ठीक है, अभी आपको बता दूंगा 1-2 दिन में वीडियो आ जाएगी।